महंगे ऑल इन वन पीसी ले तो लेते हैं, पर कंपनी वाले ऐसी चिल्लर चोरी करते हैं कि सिस्टम बाद में डब्बा बन जाता है। आज सीधा एक लॉयर के चेंबर में यही सच सामने था। टास्क मैनेजर खोला तो i5 10 जनरेशन प्रोसेसर और 16 GB रैम थी, लेकिन इतने तगड़े स्पेक्स के साथ सिस्टम में पुरानी हार्ड डिस्क लगी थी। मैंने बोला सर SSD लगानी पड़ेगी। प्राइस सुनकर सर के कान खड़े हो गए, पर आखिर में बोले भाई लगा दे, काम नहीं रुकना चाहिए। अब ऑल इन वन पीसी खोलना मतलब फुल रिस्क। स्क्रीन निकालते टाइम भाई सांसें अटकी हुई थी, कहीं स्क्रीन ना टूट जाए, पर जैसे तैसे खोला, मदरबोर्ड निकाला और किस्मत से NVMe स्लॉट मिल गया। फटाफट SSD इंस्टॉल करी और पैक करने से पहले एक बार डिटेक्शन चेक किया। फाइनली डिटेक्शन आ गया। फिर मैंने पीसी को पूरा पैक किया और फिर विंडो इंस्टॉलेशन स्टार्ट किया। 5 मिनट में विंडो इंस्टॉल हो गई। फिर पुराना डाटा डेस्कटॉप पे पटका और सबसे जरूरी काम हार्ड डिस्क का EFI पार्टीशन फॉर्मेट मार दिया, ताकि सिस्टम गलती से भी पुरानी ड्राइव से बूट ना हो जाए। अब सर को मैंने सिस्टम चेक कराया। अब सिस्टम फाइनली 10 सेकंड में बूट हो रहा था। सर एकदम खुश हो गए। फिर मैंने बिल बनाया, पेमेंट लिया और निकल गया।